दोस्तों ये बच्चे के मम्मी उसे खाना खिला रही थी। खा, मैं नहीं खाऊंगी। ए तू नहीं खाएगा? रुक अभी दिखाती हूँ। ये देखो पहले ऐसा करो, अगर ना खाए और एक बार दो, अभी भी ना खाएगा तो मार। अब नहीं खाएगा दोस्तों, उसके बाद जो हुआ आप लोग देखकर यकीन नहीं करोगे। उससे पहले मैं इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, अगर अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों तुम अपने मम्मी को या फिर पापा को वीडियो से ज़्यादा प्यार करते हो कमेंट बॉक्स में बताओ। साथ ही मेरा और भी चैनल है जिनका लिंक मैंने कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन पर दिया, आप सब जाके सब्सक्राइब कर देना। ऐसे ही मार दूंगा, खाएगा नहीं ना? तेरा इतना साहस? रिया जल्दी जल्दी खा ले। पापा रुको, मैं खाना खा लिया।